ओसी रिसीव प्रोजेक्ट रेडी टू मूव इन के साथ मैंने लेके आया हूँ कल्याण सी फाटा पे 45 के बजट में 1 BHK का एक अपार्टमेंट है। G+16 स्टोरी का ये टावर है। मेरे पीछे आप देख सकते हो, ये ऐसे ही एग्जैक्टली ओपन व्यू रहने वाला है। बुलेट ट्रेन यहीं से पास होने वाली है और उसी के बाजू में अगर आप यहाँ से एंट्री करेंगे तो ये हमारा मिल जाएगा स्वीट सा किचन। किचन की साइज भी देख सकते हो, काफी स्पेशियस दी गई है। वहां पे अटैच बैल्कनी भी दी गई है उसी के साथ। और उसी के सामने अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा इसका कॉमन वॉशरूम। कॉमन वॉशरूम के साथ आपको ड्राई एरिया भी दिया गया है और यहाँ से राइट में आपको मिल जाता है कॉमन वॉशरूम। वॉशरूम से जस्ट बाजू में ये हमारा हो जाएगा स्वीट सा बेडरूम। स्वीट से बेडरूम में भी बैल्कनी दी गई है, तीनों जगह बैल्कनी आप एक बार चेक कर सकते हो। व्यू ओपन व्यू है, इसके सामने कुछ भी नहीं आने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हो मेट्रो की बुलेट ट्रेन की लाइन जा रही है। 45 की ये आस्किंग प्राइस होने वाली है, नेगोशिएबल है, रेडी टू मूव इन टाउनशिप है कल्याण स्ट्रीट फाटा के एग्जैक्ट प्राइम लोकेशन पे। यहाँ पे आपको सामने रिलायंस मॉल भी मिल जाएगा, बाजू में हॉस्पिटल भी मिल जाएगा, स्कूल हॉस्पिटल, हर एक चीज नियर बाई है। तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करो, साइट विजिट कंफर्म करो।